दोस्तों, मेरा नाम है गौरव। आप देख रहे हैं आइए चलिए शुरू करते हैं। लैपटॉप फ़ोन के लिए, अपने म्यूजिक सिस्टम के लिए तो मैं आपके लिए सबसे बढ़िया हाउस केबल लेके आ रखा हूँ। ये देख सकते हैं, उसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हम आज इस वीडियो में। देख सकते हैं इसके पीछे साइड में डब्बे के अपने पीछे के साइड में हाउस केबल की ये चीज़ें लिखी हुई हैं, देख सकते हैं आप। और इसमें म्यूजिक सिस्टम और फ़ोन का वो फ़ोटो बनी हुई है और कंप्यूटर का भी बना हुआ इसमें कीबोर्ड का। और अभी आगे से आप देख सकते हैं इसका ऑस केबल 3.5 ऑस केबल है, ये अच्छी खासी। और इसकी कंपनी देख सकते हैं आप। और ये मैंने ली थी लगभग 300-200 की ली थी, ये ऑफलाइन ली थी मैंने। अगर आप ऑनलाइन लेना चाहो तो ऑनलाइन भी महंगी आती है, क्योंकि ऑनलाइन तो सही रेट पर आती है, 100-200 की आ जाती है। वैसे मैंने ऑफलाइन ली थी वही, और उसके वजह से मैंने खींच के देखी, बहुत मजबूत है वैसे। और देख सकते हैं, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, सब्सक्राइब करें।